ये अपाहिज आदमी इंटरव्यू देने के लिए खड़ा होता है, लेकिन ये लड़की इस अपाहिज आदमी को बैठाकर इस लड़की को इंटरव्यू देने के लिए भेज देती है। कुछ देर बाद ये लड़की आती है, तब ये अपाहिज आदमी खड़ा होकर बोलता है, मैडम जी अब मेरी बारी। तब ये लड़की बोलती है, आप अभी इंतजार कीजिए, और ये लड़की इस लड़के को इंटरव्यू देने के लिए भेज देती है। कुछ देर बाद ये लड़की आती है, तब ये अपाहिज आदमी बोलता है, मैडम जी मेरा इंटरव्यू कब होगा? तब ये लड़की बोलती है, अरे तुम अभी घर नहीं गए, आज बहुत लेट हो गया, तुम कल आना। कहकर ये लड़की यहाँ से चली जाती है। अगले दिन भी ये अपाहिज आदमी किसी तरह ऑफिस आता है। तब ये लड़की बोलती है, हमारे कंपनी में अपाहिज लोगों के लिए कोई काम नहीं है, इसलिए तुम ये अपना डिग्री लेकर चले जाओ। तब ये आदमी बोलता है, माना कि मैं अपाहिज लेकिन मैं मन लगाकर काम करूंगा। और तभी इस कंपनी की बॉस आ जाती है। तब ये अपाहिज आदमी अपने साथ हुए बर्ताव को बताता है। तब इसकी बॉस बोलती है, तुम्हें किसने हक दिया इसे अपाहिज कहने की? ये आदमी अपाहिज होकर भी काम करना चाहते हैं, तो इसमें बुराई क्या है? दोस्तों, इस अपाहिज आदमी के लिए एक लाइक जरूर करें।